मैक्सिमम लोग कफ, सर्दी, खांसी की प्रॉब्लम से बहुत परेशान होते हैं और इसके कई रीजंस हो सकते हैं, जैसे बैक्टीरियल इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन, एलर्जीज, एसिड रिफ्लक्स, लाइफस्टाइल हैबिट्स और लो इम्यूनिटी होने की वजह से कुछ लोग सीज़न चेंज होने पर भी सर्दी खांसी की कंप्लेन करते हैं। और ऐसी सिचुएशन में अगर हमने अपना ध्यान नहीं दिया तो फ्लू भी हो सकता है। और ऐसी सिचुएशन में हम क्या करते हैं? मेडिसिन लेकर इन्फेक्शन को सप्रेस कर देते हैं। जब तक हम इन्फेक्शन को जड़ से ख़त्म नहीं कर देते तब तक हम सर्दी, खांसी, सर थ्रोट की प्रॉब्लम से परेशान होते रहेंगे। तो अगर आप सर्दी, खांसी, कफ, सर थ्रोट की प्रॉब्लम को जड़ से ख़त्म करना चाहते हैं तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए। मेरा नाम है पंकज, वेलकम टू माय चैनल लिव आ लाइव। कफ, कोल्ड, खांसी और सोर थ्रोट की प्रॉब्लम को हम बहुत आसानी से 4 स्टेप्स में जड़ से ख़त्म कर सकते हैं विद इन 24 आवर्स। Basic things to follow. वाटर एंड हनी। सुबह उठते ही एक ग्लास गुनगुना पानी लीजिए, उसके अंदर 2 टीस्पून हनी मिक्स करिए और ब्रश करने से पहले पी लीजिए। सॉल्ट वाटर गागल्स। गुनगुना पानी हनी के साथ लेने के बाद आप फ्रेश हो जाइए, ब्रश कर लीजिए, उसके बाद आपको सॉल्ट वाटर गागल्स करने हैं। सॉल्ट वाटर गागल्स एक सिंपल और इफ़ेक्टिव रेमेडी है टू क्योर सोर थ्रोट। बस आपको एक ही चीज़ का ध्यान रखना है कि पानी ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपको थ्रोट में छाले भी हो सकते हैं। इनहेल स्टीम। सॉल्ट वाटर लेने के बाद आपको स्टीम लेनी है। इट इज़ वेरी सिंपल एंड इफेक्टिव रेमेडी टू रिलीव कंजेशन। स्टीम लेने से हमारी थिक कफ मेल्ट होती है और एक्यूमुलेट नहीं होती। Proper way to take steam. एक बोल में हॉट वाटर लीजिए और अपना हेड कवर कर लीजिए टॉवल से। आपको एक चीज़ का ध्यान देना है, आपको अपनी आइज़ भी अपने हैंड से कवर करके रखनी है। आप 15 मिनट्स तक स्टीम ले सकते हैं। हर 5 मिनट के बाद आपको 1 मिनट का ब्रेक लेना है। 1 मिनट के ब्रेक के दौरान आपको हेड अपना कवर ही रखना है टॉवल से। आफ्टर टेकिंग स्टीम यू विल फील अ लॉट बेटर। एक्सरसाइज। बहुत सिंपल सी एक्सरसाइज है, जस्ट डीप ब्रीथ इन और आउट। और अगर आप सनलाइट में करते हैं तो आपको और भी फास्ट रिजल्ट्स मिलेंगे। इस एक्सरसाइज से कफ आपके नोज के थ्रू निकलने लगेगी। और अगर आपको डायबिटीज़, हाई बीपी या हार्ट डिजीज़ नहीं है तो आप फास्ट भी कर सकते हैं। ये एक्सरसाइज आप 15 मिनट्स कर सकते हैं 3 इंटरवल्स में। और अगर आप लेग्स फोल्ड करके नहीं बैठ पाते तो आप चेयर पे बैठ के भी कर सकते हैं। Do's and don'ts. Say no to fried food, spicy food, chocolates and sweets, cold beverages, fast food. रेगुलर इंटरवल्स पर पानी पीते रहिए। घर का फ्रेश खाना खाइए। अपनी मील्स में प्रोबायोटिक्स जैसे दही ज़रूर इंक्लूड करिए, इससे आपकी स्टमक हेल्थ इम्प्रूव होगी और आपको एसिड रिफ्लक्स नहीं होगा। होम रेमेडीज। मुलेठी एंड वाटर। मुलेठी हमारी कफ को लूज करने में बहुत हेल्प करती है। मुलेठी लेते ही विद इन 60 मिनट्स यू विल फील अ लॉट बेटर। हाउ टू मेक मुलेठी वाटर। 250 ml बॉइल्ड वाटर लीजिए, इसके अंदर 2 टीस्पून फुल ऑफ मुलेठी पाउडर मिक्स कर दीजिए, इसे स्टोर कर दीजिए और खाना खाने के 45 मिनट्स बाद आपको ये वाटर पीना है। आप ये दिन में 2 बार पी सकते हैं। लेमन ग्रास टी। 4 कप पानी लीजिए, 4 से 5 तुलसी के पत्ते तोड़कर डाल दीजिए। 2 टेबलस्पून कटी हुई लेमन ग्रास लीव्स लीजिए और डाल दीजिए। 4 से 5 काली मिर्च डाल दीजिए। 1 टीस्पून ग्रेट की हुई अदरक डाल दीजिए। बॉईल होने दीजिए जब तक आपकी लेमन ग्रास टी हाफ नहीं हो जाती। हाफ हो जाने के बाद हनी डाल दीजिए। आपकी लेमन ग्रास टी तैयार है। ये सब इंग्रेडिएंट्स मैंने 2 कप बनाने के हिसाब से लिए हैं। लेमन ग्रास टी आप रात को सोने से 2 घंटे पहले पी सकते हैं और दिन में 2 बार पी सकते हैं। लेमन ग्रास टी के बहुत सारे फ़ायदे हैं, मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप जाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट मॉर्निंग उठते ही यू विल फील एज इफ यू आर फ्री फ्रॉम कफ, कोल्ड एंड सोर थ्रोट एंड दैट टू विदाउट मेडिसिन। और फिर भी बाय चांस अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा इन्फेक्शन रह गया है, थोड़ी सी गले में अभी भी खराश है, तो आप ये पूरा प्रोसेस सेकेंड डे भी फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स
नहीं है। सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो इतना ही रखते हैं। आई होप यू लाइक द वीडियो, सो गिव इट अ थम्स अप, शेयर इट विथ योर फैमिली एंड फ्रेंड्स। जब आप सब्सक्राइब करते हैं ना तो बहुत एनकरेजमेंट मिलती है। डू सब्सक्राइब द चैनल एंड टैप द बेल आइकॉन टू स्टे notified. So friends, live a life, take very good care of yourself, eat healthy, stay healthy. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Until then, bye and thanks for watching.